फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। वायरल फीवर से निपटने के लिए वैसे तो बाजार में कई एंटीबायोटिक मौजूद हैं, लेकिन उनके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। इन आसान से घरेलू नुस्खों से आप वायरल फीवर को जल्द विदा कर सकते हैं। अदरक, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ी सी चीनी मिलाकर काढ़ा बना लें। दिन में 3 से 4 बार इस काढ़े को पीने से बुखार दूर होता है। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच साबुत धनिया डालकर उसे पकाएं। पक जाने पर कप में छानकर उसमें स्वादानुसार दूध और चीनी डाल लें। इसको पीने से आपका बुखार झट से गायब हो जाएगा। 1 मुट्ठी तुलसी के पत्तों और 1 चम्मच लौंग पाउडर को 1 लीटर पानी में उबाल कर रख लें। इसको हर 2 घंटे के अंतराल में लें। रात को 1 चम्मच मेथी के दाने को भिगो कर रख दें। सुबह मेथी के दाने में नींबू का रस और शहद मिलाकर खाएं। बुखार ठीक हो जाएगा। 1 भाग चावल और आधा भाग पानी डालकर पकाएं। जब चावल आधे पक जाएं, तो इसके पानी को अलग कर लें। इस पानी में स्वाद के अनुसार नमक मिलाकर पीने से भी वायरल फीवर ठीक हो जाता है। लहसुन को छील लें। अब इसमें शहद लगाकर इसे खाएं। इससे आपका बुखार भाग जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक यू।